शर्म आनी चाहिए ना सरकारां नूं। एक सरकारी इन्होंने कतल करा के खटिया जिवें दीप सिद्धू मारिया सी, संदीप नंगल अंबिया मारिया सी, एवें ये साडा पुत सियासत दी भेट चढ़ गया। भगवंत मान पंजाब लई नहीं सही हैगा, रोडा होकर सिर ते बन के केसरी पग गुजरात दे विच जाके चरखा करता। की बुलेट प्रूफ गड्डियां की करदियां, सिक्योरिटी उत्थे की करदी जद AK-94 अगलियां दे हत्थ दे विच। जिहड़ी एजेंसी ने कतल कराया वह एजेंसी सामने लैके आवो, ना कि मतलब आम कहो भी गैंग वार च मारिया। आ हिंदूवत तो जरिया नहीं गया भी एक सिख मुंडा पग नूं लेके इंटरनेशनल स्टेज दे उत्ते चढ़ गया ते उत्थे जाके कदे टोपी नहीं लिती। उत्थों जाके मुंडियां नूं इह अपील कीती आ भी पंजाबियों दे मुंडियों सिर ते पग्गां बन्नणियां शुरू कर दो। इह ना कोई मौत नहीं हैगी, इह कतल आ, सरकारी कतल आ। कि जे तुसीं साडे पंजाब दा उजाड़ा चाहुंदे हो ना, असीं इन्नी जल्दी उजड़न वाले नहीं आ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਦੀ ਸੂਬਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰਜੀਤ ਕੌਰ, ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲ ਦੇ ਭੋਗ ਤੋਂ ਭੋਗ 'ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠ ਹੈ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਸਰਨਾਟਾ ਇੱਕ ਛਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਚੁੱਪ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਚੁੱਪ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਗੂੰਜਦੀ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਹਵੇਲੀ ਗਈ, ਐਡੀ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਚੁੱਪ ਗੂੰਜ ਰਹੀ ਆ। ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਤਲ ਕਰਾ ਕੇ ਖੱਟਿਆ ਕੀ ਆ, ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਕਤਲ ਹੈ। ਸਿਮਰਜੀਤ ਦਿਮਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦਾ, ਬਾਪੂ ਤੂੰ ਆ ਜਾਈ ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ, ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਉਹਦਾ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸਿਮਰਜੀਤ ਮਾਨ ਆ ਕੇ ਧਾਹਾਂ ਮਾਰਦਾ, ਪੁੱਤ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਆ ਗਿਆ ਪਰ ਉਹ ਆਵੇ ਤਾਂ ਜੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਛੱਡਿਆ ਹੋਵੇ ਪੁੱਤ ਸਾਡਾ, ਜੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਛੱਡਿਆ ਹੋਵੇ ਪੁੱਤ ਸਾਡਾ। ਜਿਵੇਂ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਸੰਦੀਪ ਨੰਗਲ ਅੰਬੀਆਂ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਐਵੇਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਭੇਟ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ। ਹਜੇ ਵੀ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਮਾਨਸਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਾਏ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਆ, ਜ਼ਿਮਨੀ ਚੋਣ ਆ ਗਈ ਆ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਬਕ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਉਂਦੇ? ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੈਗਾ, ਰੋਡਾ ਹੋ ਕੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਬੰਨ ਕੇ ਕੇਸਰੀ ਪੱਗ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਚਰਖਾ ਕੱਤਦਾ। ਇੱਕ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ, ਇੱਕ ਮਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸਮਾਇਆ ਕਰਦੇ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਗਾਂਧੀ ਬਣ ਜਾ, ਜਾਂ ਤੂੰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਬਣਦਾ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਫੋਟੋ ਲਹਾਤੀ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਚਪੇੜ ਹੈ। ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂ ਆ? ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਕਰਕੇ, ਸਿਮਰਜੀਤ ਮਾਨ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਕੇ, ਪਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਹੋਇਆ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਧਨ ਲੁੱਟਣ ਕਰਕੇ। ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਅਸੀਂ ਧਨ ਕਿਵੇਂ ਲੁੱਟ ਲਈਏ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਮਾਗ ਆ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਈਏ, ਇਹ ਪਾਣੀ ਲਿਜਾਣ ਲਈ ਹੋਇਆ। ਜਿਹੜੀ ਨਹਿਰ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਹੇਠਾਂ, ਇੱਕ ਮੋਟਾ ਪੇਪਰ ਪਾ ਕੇ ਲੈਂਟਰ ਲਾ ਕੇ ਇੱਕ ਨਹਿਰ ਬਣਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਵੀ ਬੂੰਦ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਝੀਲਾਂ ਬਣਾਓ, ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੇਠਲਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਉੱਪਰ ਆ ਜਾਵੇ। ਹਰ ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਦੇ ਉੱਤੇ 5-6 ਝੀਲਾਂ ਬਣਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚਾ, ਫਿਰ ਇਹ ਕਹਿਣਗੇ ਅਸੀਂ ਖਰਚਾ ਕਿੱਥੋਂ ਕਰੀਏ, ਜਿਹੜੀ ਝੀਲ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਆ ਉਹ ਵੇਚ ਕੇ ਉਹ ਉਸੇ ਖਰਚੇ ਦੀ ਝੀਲ ਬਣ ਜਾਣੀ ਆ, ਠੀਕ ਆ? ਪਰ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਦੇਣਾ। ਉੱਪਰੋਂ ਇੱਕ ਨਦੀ ਸਰਸਵਤੀ, ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਚਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਪੁਨਰ ਜਨਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਦਿਮਾਗ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ, ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਨੇ, ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਇਹ ਬੱਚਾ ਮਾਰਤਾ, ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਮਾਰਤਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਮਾਰਤਾ, ਸੰਦੀਪ ਨੰਗਲ ਵਾਲਾ ਮਾਰਤਾ, ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਮਾਰਤੇ, ਕਿੰਨਾ ਸਾਡਾ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਤਾ। ਇਹ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਆ ਵੀ ਅਸਲ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਵੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਨੌਕਰੀਆਂ ਵੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚੰਨੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਡਰਾਮੇ ਕਰਦਾ, 35,000 ਕੋਈ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਪੱਕਾ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਗੱਦੀ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਤੂੰ ਕਰ। ਸਾਰੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਵੀ ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਵੀ ਆ, ਇੰਟਰਵਿਊਆਂ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵੀ ਨੇ, ਤੂੰ ਦੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਬਿਹਾਰੀਆਂ ਨੂੰ, ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਿਹਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਛੱਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸਾਡਾ ਅਨਿਲ ਗੁਪਤੇ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਅਸਤਾ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਜੀ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ, ਐਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਦੋਗੇ? ਤੁਹਾਡੇ ਬੁੜੇ ਵਾਲਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੁੜੇ ਨੇ ਵਿਰਾਸਤ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦੋਗੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ 'ਚ ਇੰਨੀ ਕਣਕ ਤਾਂ ਹਜੇ ਜਾਗਦੀ ਆ। ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਗੀਤ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਗੱਲ ਉਹ ਵੀ ਲੀਕ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣੀ ਆ। ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ, ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ ਮੂਸੇਵਾਲ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਲੜਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ? ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ PR ਲੈ ਸਕਦੇ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਾ ਮਹਿਲ ਬਣਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀਗੀ? DGP ਇੱਥੇ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆ, 10 ਪੈਰਾਮਿਲਟਰੀ ਫੋਰਸਾਂ ਨਾਕੇ ਦੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਨਾਕੇ ਦੇ 10 ਬੰਦੇ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਨਾਲ ਪੁਲਿਸ ਖੜ੍ਹੀ ਆ ਪੰਜਾਬ, ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਰੂਸ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਮਾਨਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਥਿਆਰ ਪਹੁੰਚੇ ਕਿਵੇਂ? ਕਿਸੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਕੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ? ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਥਰੂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨਾ, ਅੱਜ ਪ੍ਰੈਸ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ, ਆ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇ ਪ੍ਰੈਸ ਦਾ ਜਵਾਬ, ਪ੍ਰੈਸ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦਾ।
कोई तो जागदी जमीर वाला पत्रकार अजा होगा जो तेन ये सवाल कर लूगा। ठीक है, नहीं मेरी वीडियो दिखा दो भी रूस तो चल के मानसा के हथियार किमें पहुँचते हैं। बुलेट प्रूफ होते गड्डिया की कर दया कि बुलेट प्रूफ गड्डिया की कर दया, सिक्योरिटी उत्थे की कर दी जद ए के 94 अगलिया के हथ के बच्चे बगाना तुम पुत मरवाता आपकी फोकी शोहरत पिछे। कहें कदे कहें असी साधु फल लिया, फड़ो गुंडा सीगा वह, ठीक है ठग से, वह तो पहला रेप का भी होया वा, ठीक है परचा रेप का भी होया सीगा जिदे विचों निकल गया, फड़ो मैं तो कहने सबनों अंदर दवो पर बख्शो तुम इन्हों भी ना। ठीक जिहड़ी एजेंसी ने कतल कराया वो एजेंसी सामने लैके आवो, ना कि मतलब आम कहो भी यह गैंगवार च मारिया गया। ठीक है, देखो कुट के किसी कुछ भी मनाया जा सकता पर मैं कहनी हाँ कतल एजेंसिया ने करवाया। बच्चे बच्चे नूं पता कोई बोलने की हिम्मत रखता कोई नहीं रखता है। ठीक है ना जी, जिहड़ी रही दूजी गल सिमरजीत मान की सपोर्ट की, सिमरजीत मान लई असीं अज भी खड़े हाँ, असीं कल भी खड़े सीगे। ठीक है ना, जिहड़े कातले कहिंदे फड़े ने उन्हां नूं गोली मारन दा भी पुत की फायदा, उन्होंने कोई फायदा नहीं गोली मार दा, क्योंकि वह तो एक इन्होंने मोहरे होंगे ने जिन्होंने चक के ये वरत लेंगे ने, वो पहला तैयार इस ढंग ना किए जाते हैं भी हाँ उन्होंने मौत निश्चित है। जिहड़ा एक बच्चा घरों बेदखल किया हो, ठीक है चिट्टा पींदा सीगा भी चक लिया भी ठीक है इन्हें वह किया, ठीक है मैं कहनी किया होगा पर उन्होंने हायर किने किया, उन्होंने हायर किने किया। एक दिन पहला सिमरजीत मान की सपोर्ट करता, दूजे दिन वो मारिया जाता, ये कित ना कि सरकारी एजेंसियों का हाथ है, सरकार का हथ है। ठीक है, सेंटर भी नाल रली हुई है, सेंटर कहड़ा साढ़े सके बाप की है, सेंटर भी साढ़े का खिलाफ है। अमित शाह वो गंजे आ जा, तू उतों चल के चंडीगढ़ आया थी, चंडीगढ़ तो मूसा कहड़ा दूर से, तू ओदी माँ तो हिलिया नहीं जाता, इन्ना वह बीपी हाई लो रहा, तू इत गंजिया चल के ना आ सकिया, तू इत चल के आता सी तेन हमदर्द मन दे आ फोके मगरमच्छ वाले हंजू बना कोई फायदा नहीं, सानू ये झूठिया मल्लमा की लड़ नहीं हैगी, जिहड़ियां तुसीं साडे ते झूठी मल्लमां लाउंदे ना सानूं इह मल्लमां दी लोड़ नहीं, असीं जे साडे जख्म लगदा तां असीं भरन भी जाणदे आ। ठीक है, असीं ओने का पंजाब दी मिट्टी आ इह, मैं कहिंदी हुंदी सी मेरे को पीजी च मुंडे रहिंदे ने जिधर मानसा, ओ तुसीं तां टिब्बियां दे हो, वो तुसीं तां कंजरों धूड़ा ही पट्टदे जांदे हो, वाकई बई सिद्धू मूसेवाला धूड़ा ही पट्टदा गया, वो किसे तों नहीं मुड़िया, उहदी इक सिर्फ उहनूं मौत ते रोक सकी आ, होर किसे तों नहीं उह रुकिया होइआ। जिन्ना मर्जी प्रशासन ने जो सब ने जोर ला लिया, इन्हां ने गैंग वालों तो कहा भी दिता धमकियां भी दवातियां, पर माँ का पुत पिछे नहीं हटिया है। ठीक है, मैं कहनी हाँ असी बोलते हैं, असी सिमरजीत मान के नाल खड़े हैं, असी बड़िंग दे नाल खड़े हैं, असी सब असी आम आदमी पार्टी के नाल नहीं खड़े। जिद्दण दी आम आदमी पार्टी आई है उदण का माहौल पंजाब का खराब होने लग्या, ये जिहड़ी कि पंजाब नूं ये गल समझनी चाहीदी है, सोचनी चाहीदी है। ओ पुत्तो ओ पहला तुसीं चंगे दिन लियांदे सी, हुण बदला लिया के की खट्टिया, मैं तुहानूं बार बार कहनी हाँ बाहर चले जाओ, वो चाहे पाकिस्तान है चले जाओ, पाकिस्तान चले जाओ, इत्थों बच जाओ, मजबूत होके आवो जिहड़ा पहले दा टाकरा कर सकीए। सिद्धू मूसेवाला इन्ना क मजबूत सीगा, सरकार नूं टैक्स किन्ना दिता सी, उहने अंबानी अडानी नूं टक्कर देनी सी, उन्हें अंबानी अडानी नूं टक्कर देनी सी। ठीक है, ये सानू इस करके खत्म कर रहे ने भी साडा जिहड़ा साडा दबदबा है वह खत्म हो जूगा। मेरी बच्ची खड़िया नाल इहने दो तीन दिन रोटी नहीं खाधी, फिर मैं इहनूं साडे खाड़कूवाद का समा सुनाया भी असीं किहो जिहा समा कट्टिया। ठीक है, फिर इन्हों दिखाया भी नहरां कढ़नियां जां मतलब पानी लिजाणा इन्ना सौखा काम नहीं हैगा, इहदा पहलां भी इन्हां ने नहर कढ़ ली थी, ढाती सी ना ट्रैक्टर लैके पंजाबियां ने, ये भुलेखे च रह जाण भी इह नहरां कढ़ लैणगे साडा ध्यान भटका लैणगे। मूसेवाला जे साडा मर गया ना, अज बूटे वंडे जा रहे ने, वह किन्ने सिद्धू मूसेवाले जे पैदा हो गए, जब बंदा बूटे नूं पानी पाऊगा तां भी उहदी सोच नूं देखूगा, जब उहदी छौं थल्ले बैठूगा तां भी उहदे पुत पोतियां तक उहदी याद रहेगी। वह मारने वाले हो तुसीं कित्थों खत्म कर दोगे सिद्धू नूं, सिद्धू ने गल कही सी माता जब मेरी मड़ी नूं मत्थे टेकण लग गए तू यह समझ ली अज मैं जम्मिया, वाकई वह जम्मिया, अज बूटे वंडे जा रहे हैं, ज्यों ज्यों बूटा वड्डा होगा उवें साडे मूसेवाले की सोच मतलब डिवेलप होंगी जाऊगी पंजाब दे विच। असी इन्नी छेती ना दबण वाले आ, ना सरकार तो दबण वाले आ, ना असी पानी देना इन्हां नूं, ठीक है ना असी डैम देना इन्हां नूं, ना असी चंडीगढ़ दईए, ना असी आपदी यूनिवर्सिटी दईए, असी हर चीज़ लई लड़ांगे, हर चीज़ लई संघर्ष करांगे। सत श्री अकाल जी, मेरा नाम साहिबजोत कौर है, मैं इत्थे अज भोग ते पहुंची हाँ, मैं भी नौजवान हाँ, मैं स्टूडेंट हाँ, तो नौजवानी ज़्यादा तड़फे पई आ, नौजवानी सिर्फ इत्थे दी नहीं इंडिया दी नहीं पूरा वर्ल्ड तड़फिया पाया, तरह तरह होई पई है सारे वर्ल्ड दे विच, क्योंकि वह नाम रोशन कर गया सी, ते आ हिंदूवत तो जरिया नहीं गया भी एक सिख मुंडा पग नू लेके इंटरनेशनल स्टेज दे उत्ते चढ़ गया, ते उत्थे जाके कदे टोपी नहीं लिती, उत्थों जाके मुंडियां नू यह अपील कीती आ भी पंजाबियां दे मुंडियों सिर ते पग्गां बन्नणियां शुरू कर दो,
सो यह जो भोग पै रहा ना जो कतल आ ये ना कोई मौत नहीं हैगी ये कतल आ सरकारी कतल आ जिवें दीप सिद्धू का करवाया गया सी उवें अज दूजा दीप सिद्धू खोलिया साढ़े तो सरकार सोचती है पता नहीं असी आह दीप बुझा के पंजाब नूं ठंडा पा लांगे पर इन्हां नूं नहीं पता जदों इत्थे दे दीप बुझदे ने ना फिर एक भांबड़ उठदा है जिहड़ा कि थोड़े सेंटर नूं ना जड़ा के राख कर दिंदा है सो तुसी भी जल्दी और राख होवोंगे जे तुसी साडे पंजाब दा उजाड़ा चाहुंदे ना असी इन्नी जल्दी उजड़न वाले नहीं हाँ ते बाकी कई लोग मैं सुने ने इत्थे कहिंदे ने भी सरकार दा फेलियर आ ते पुलिस दा फेलियर आ पुलिस प्रशासन दा फेलियर आ मैनू नहीं लगदा भी ये फेलियर आ मैनू ये साफ साफ लगदा कि ये साजिश आ क्यों करके जेड़ा यह मुंडा सी यह इन्ना टैक्स अज दी घड़ी च दे रहा सी सरकार नूं तां दैट मीनस यह आने वाले समय दे विच अडानी अंबानियां नूं टक्कर देण वाला मुंडा सीगा जेड़ा कि इन्हां तों हिंदूवत तों नहीं जरिया गया ते दूजी गल जेड़ा यह न्यूज़ आ उहदी उहदे कतल दी जिहड़ी न्यूज़ आ 20 मिनट दे अंदर अंदर इन्हां ने फोर्स मंगा के हरियाणे की पुलिस इत्थे आई है बाकी होर जिलों तो पुलिस आई है उन्होंने बुला के इन्होंने 20 मिनट के अंदर अंदर 20 तो 25 मिनट लगे ने शहर सील करन दे विच तां मतलब कि क्या उन्होंने रस्ते चो जाते हुए जिहड़े कातल सी ओह दिखे नहीं 20 मिनट तो इन्होंने लाते शहर सील करन दे विच ते उहदे विच सक्सैसफुल भी होए ने पर की उन्होंने फड़न दे विच सक्सैसफुल नहीं होए ये कोई फेलियर नहीं आ ये सिर्फ साजिश आ उन्होंने भी पता सी उन्होंने किहड़े रूट ने ते उन्होंने सामने ही वह निकले होणगे नाले दूजी गल ये हमेशा हुण साडे मूँह ते चपेड़ मारदे ने भी जून का महीना घल्लूघारे का महीना भी असीं तां करके पैरामिलिट्री फोर्स इत्थे मंगवाने लाने पैरामिलिट्री फोर्स मंगवाउण दा भी इत्थे साडे ते बहुत खर्चा पैंदा है साडी इकोनमी दे उत्ते बहुत खर्चा पैंदा इस चीज़ का ते ये साडे सिखां दे मूँह ते चपेड़ भी आ क्यों बई असी जे सिख हाँ तो की असं जून के महीने दंगे ही करते फिरते हैं तो की असी तलवारा ही चक्की फिरते हैं सानू तुसी इन्ना क्यों बदनाम करते हो तो जो चलो मान लें तुसी लाई है सिक्योरिटी लई लाई है फिर सिक्योरिटी थोड़े तो हो ही तो है नहीं या कीती नहीं मेरा यह क्वेश्चन अभी हो ही नहीं या कीती नहीं पर मैनू तो साफ साफ लगता कि कीती नहीं हैगी अज उहदी मड़ी दी सिक्योरिटी कर देण मैं तो कहनी हाँ सारी उम्र करन जिन्ना टाइम आह आप सरकार रह रही है ये सारा टाइम इत्थे इन्हां नूं पैरामिलिट्री फोर्सिस लाउणी चाहीदी है पंजाब पुलिस लाउणी चाहीदी है उहदी मड़ी दी सिक्योरिटी करन लई कि एटलीस्ट जे असीं तैनूं उदों नहीं बचा सके तां हुण तेरी मड़ी दी असीं सुरक्षा करदे हां पर फिर भी इह इक साडे मूँह ते ही चपेड़ आ भी इह सानूं तां नाले तां सिखां नूं बदनाम करदे ने ते जे साडा सिखां दा कोई बच्चा अगे आउंदा इंटरनेशनल स्टेजां ते चमकदा तां उहनूं चमकण नहीं दिंदे हैगे उहनूं बुझा दिंदे ने उस दीप नूं ते दूजी गल इह भी जिहड़ा इह ना हिंदू राज आ गुंडा राज आ ये साढ़े कदे खालसे राज दे विच कदे यह जो गुंडा राज नहीं सी आया उत्थे हरेक धर्म बराबर सी गुरुद्वारा ढाता एक आ सुन लो जी गुरुद्वारा ते हमले मुसलमाना दे बुरकियां दे उत्ते हमले केड़े केड़े पक्खों साढ़े उत्ते हमले हो रहे ने साढ़े इतिहास उत्ते हमले ते जेड़ा आ मोदी आ केजरीवाल आ आर एस एस दे गुंडे ने मैं इन्हां नूं एक मैसेज देना चाहुंदी हाँ कि तुसी ना पंगा ले रहे हो पहला मैनू नहीं पता मुसलमान क्यों बेचारे ठंडे रहे उन्होंने बुरखे ते तुसी हाथ पाया पर जे तुसी पग्गां नू हाथ पा रहे हो साडे मुंडिया नू हाथ पा रहे हो साडियां निशानियां नू हाथ पा रहे हो साडी पहचान नू हाथ पा रहे हो दैट मीनस तुसी एक शेर नाल पंगा ले रहे हो ते जेड़ा कि शेर ना शेरनी दी कुखों ही जम्मदा आ जिहड़े कट्टे बच्चे हुंदे ने इह मज्जां ते गावां दी कुखों जम्मदे ने इह तां करके थोड़ी पैदाइश इहो जी कुखों होई हुई है तां करके तुसी पिछों आ के सिंग मारदे हो तुसी साडा सामना नहीं कर सकदे पर जे गुंडा राज फैला रहे ने मैसेज उन्होंने स्पेशल केजरीवाल मोदी नवा आह उठा जो भगवंत मान ये भी सुन लवे नचार ठीक है मथे दा खून रुक जांदा मैं उहनूं पुछणा चाहुंदी हां मेकअप करे ते तू ज्यादा सोहणा लगदा जे मेकअप उतार दिया तेरा भेड़ वर्गा बूथा नहीं हैगा मेकअप करके जिहड़ा तू चमकिया फिरदा है ठीक है अज तैनू राज्यसभा का मैंबर चुन लिया तू लक मटकाउंदा कहना मेरे वर्गा कोई है नहीं वो साडे सरदारां वर्गा है नहीं घुमाओ जी वीडियो दिखाओ साडे जिंदाबाद दुबई जिंदाबाद उसी वाला जट जिंदाबाद सिद्धू भाई जिंदाबाद
एक गल मैं इत्थे कह देना चाहवा कि आप बड़ी जल्दी क्योंकि आप जज्बाती लोग आ पंजाब दे लोग जज्बाती मन्ने जांदे ने ते हैगे वी आ आप बड़ी जल्दी नारे ला दिंदे आ वीरो ये आप नारे दीप सिद्धू दी वार नूं वी लाए सी पर आप उहदी सोच ते पैरा उदों वी नहीं दिता ते हुण भी आप नूं रिजल्ट सामने आ ही गया कि सिमरनजीत मान दी सपोर्ट करन दा नतीजा साढ़े दूजे दीप सिद्धू नूं शुभदीप सिंह सिद्धू नूं भुगतना पै गया अपनी जान गवा के कि हुण भी बस आप कल्ले नारे ही ना लाईए उहदा इक नारा सी भी भाई पंजाबीओ पग बन्ननी शुरू कर दो सो हुण पग्गां लै के आईए अगे ते सरकार नूं दिखा दईए क्योंकि इह ना इह पहचान चिन्हां तों डरदे हुंदे ने ते अपना पहचान चिन्ह अपनी पग है इन्हां नूं दिखा दो भी तुसीं थोनू लगदा भी असीं घट गिणती वाले आ पर असीं नहीं हैगे असीं घट गिणती वाले भी थोड़े पैरां हेठ भांबड़ मचा दांगे। 40 सिंघां ने 10 लाख फौज नाल लड़ के चमकौर साहब लड़ाई जीती सारा गढ़ी दे जिहड़े सिंघ सीगे 21 सिंघ सीगे पंजाब नूं 2% कहा जांदा 2% असीं थोड़े ते भारी ना पै जाईए किते ठीक है ना तुसीं साडा नुकसान करदे करदे आपदा करवा ना बैठे हो क्योंकि बच्चों के बिच अज एक अजी तपश है इन्ना मतलब विरोध हो रहा है इन्ना रोस है सरकार के प्रति तुम साड़ी राखी नहीं कर सकते फेल हो फेल अस्तीफा दे के भाई अपने घर बह जाओ अपने स्टेजा लाओ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु। सो जिमें हरेक के मूहों आह शब्द आ रहा है कि सिक्योरिटी नहीं हो सकी हैगी साडे बाई दी इह फेलीअर दर्शा देंगे ने भी फेलीअर ये फेलीअर नहीं आ यह साजिश है इनू समझना चाहिए जब तक आप हिंदूवत सोच न नहीं समझा आप इदा ही मारे जावे अपन इदा ही मड़िया बनदिया रहनगियाँ तो यू आप फेलीअर ना समझिए तो दूजी गल नौजवानों ये थोनू जान बुझ के ये कह रहे हैं भी यह ना गैंगस्टर कल्चर अगे लेके आ रहा है तो ही करके नौजवान अगे तुरे हुए हैं भाई जेडी आह फिल्म इंडस्ट्री होंगी ना म्यूजिक इंडस्ट्री होंगी दोवें इंडस्ट्रीज ये सिर्फ इंटरटेनमेंट लई होंदिया ने जे इन्हों आप सीरीयस लें तो वह अपनी मानसिकता पर मैं कहनी हाँ भी जोड़े आ गुंडे ने यह सरकार के पाले हुए ने सरकार के पाले हुए गुंडे ने जोड़े कि सानू अज मार रहे हैं सॉरी